दोस्तों आज मेरे पास होंडा की शाइन बाइक आई हुई है। हमें इसके फुल इंजन का काम करना है। इसकी साउंड क्वालिटी बहुत ही बेकार है। मैं गाड़ी को स्टार्ट करके बताऊंगा और देखिए आप गाड़ी का साउंड कैसा है। इसके फुल इंजन फिटिंग का वीडियो भी मैं चैनल पर डालूंगा। अभी आप इसकी गाड़ी का साउंड देखिए। ये गाड़ी बिल्कुल भी पिकअप नहीं ले रही है और कभी कभी स्टार्टिंग में भी बहुत दिक्कत करती है। सुनिए आप इंजन का साउंड कितना बेकार है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। इसकी मैं फुल वीडियो जल्द ही अपने चैनल पर अपलोड करूँगा।